सो आज मेरे बेबी को हो गया कोल्ड एंड कफ, तो उसके लिए मैं बना रही हूँ एक होम रेमेडी। तो उसके लिए मैंने अजवाइन ली है और उसके अंदर मैंने 2 कलियाँ लहसुन की डाल दी हैं। अब मैं इनको अच्छे से भून लूँगी जब तक इसमें अच्छे से धुआं ना आ जाए। इसको मैं भून लूँगी। ये देख सकते हैं आप, थोड़ा थोड़ा इसमें धुआं आना शुरू हो गया है और ये अब अच्छे से हो गया है। मैं इसको इस तरह से एक कपड़ा ले लूँगी कॉटन का। सो मैं इसके अंदर ये पोटली मैंने बना ली है। इस पोटली को मैं अपने बेबी की छाती पे लगाऊंगी और नाक पे, और रात को जब ये सोएगा तो साइड में रख दूँगी ताकि ये ठीक हो जाए। तो आप भी इस तरह से बना सकते